देखो, हमारी वीडियोस के लिए जितना इंपॉर्टेंट हमारी वॉइस एंड कैमरा क्वालिटी होती है उतना ही इंपॉर्टेंट होता है उसमें साउंड इफेक्ट। साउंड इफेक्ट का यूज करके आप अपनी बोरिंग सी वीडियो में भी जान डाल सकते हो। अब ऐसे साउंड इफेक्ट आपको मिलेंगे कहाँ? तो सिंपली गूगल पे आकर सर्च करो माई इंस्टेंट एंड जो फर्स्ट वाली वेबसाइट है उस पर क्लिक कर लो। वेबसाइट ओपन होते ही यहाँ पे आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाएंगे। अब आपको जो भी साउंड इफेक्ट अपनी वीडियोस के लिए चाहिए उसे सिंपली डाउनलोड बटन पे क्लिक करके डाउनलोड कर लो। तो जाओ यूज करो इन्हें अपने वीडियोस में और ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए फॉलो जरूर कर लेना।